ऐसे ऐसे लोग अगर धरती पर रहे तो भूकंप ही आ जाएगा। दरअसल बात कुछ ऐसी होती है कि एक दिन मोदी जी बगीचा में फूलों की कटाई कर रहे थे, तभी कैंची से मोदी जी की उंगली कट जाती है। इस कारण से मोदी जी काफी दुखी रहते हैं। तभी उसके घर नीता अंबानी जी आते हैं और बोलते हैं, क्या हुआ मोदी, काफी उदास लग रहे हो। तभी मोदी जी ने अपनी सारी परेशानी बताया और नीता अंबानी जी ने बोला, इतनी सी बात के लिए कौन टेंशन लेता है, रुको मैं एक कलाकार को बोलता हूँ आपके लिए एक खतरनाक उंगली बनाने को। तभी वह कलाकार बोलता है, मुझे कितना रुपया मिलेगा। तभी नीता अंबानी ने बोला, तुम्हें मुंह मांगा रुपया मिलेगा। इस बात से वह कलाकार एक खतरनाक उंगली बनाने लग जाता है। लेकिन यार उसे देखने से पहले बेटे मुझे इग्नोर मत करना, मैं महादेव हूँ और बेटे सावन का महीना चल रहा है। जो इस वीडियो को लाइक करके फॉलो करेगा उससे मैं इस सावन में सारी इच्छाएं पूरी करूंगा। और जाते जाते कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखना। वह कलाकार एक खतरनाक उंगली बना देता है।